चाय की दुकान कहाँ गया? इतना नींद आती है ना। चाय नहीं होते ना, चाय नहीं होते ना तो मेरा दिमाग खुल जाता है। चलो जाके ढूंढते हैं चाय की दुकान का। चलो मिल तो गया चाय की दुकान। पेट इतना ज़्यादा हो गया ना, बैठ भी नहीं सकती। पेट इतना ज़्यादा हो गया ना, भी नहीं सकती। चाय ले आ। सर दर्द हो रहा है। हाँ ले आया दे। तो भाई लोग एक बातें करती हूँ। हाँ सुनो, जल्दी से सुनना। हाँ मुझे बहुत नींद आती है ना, बीच बीच में नींद आती है। चलो चाय पी लेती हूँ। एक है ना हमारे इधर एक लड़का था, उसका है ना बहुत बीमार पड़ गई थी। हाँ फिर ना एक डॉक्टर आया। डॉक्टर उन्होंने उनको बोला दवाई खाने के लिए, तब ना उन्होंने नहीं खाया। फिर मुझे नींद आ गई। हाँ क्या था तो ना दवाई के बाद उन्होंने इंजेक्शन देने के लिए बोला था। हाँ फिर ना तो मैं क्या बोल रही थी। हाँ इंजेक्शन तो ना, इंजेक्शन देते देते ना वो थक चुका था। मतलब इतना इंजेक्शन की दर्द था ना। हाँ तब ना इतना नींद आ रही है। तो तब ना उनको बहुत क्या था, बहुत सर में दर्द था। फिर ना भाई लोग क्या हुआ बताती हूँ तुमको। फिर ना बहुत चोट आया था। फिर उसके बाद बहुत खून भी निकल रहा था। हाँ तब ना उनका मम्मा बहुत रो रहा था। तब मैं गया उधर जाके देखा, उनकी मम्मा के भी हो गया इतना हाल। हाँ मैं भाई लोग क्या बोल रहा था वो। हाँ भाई लोग मुझे लगता है मुझे घर जाना पड़ेगा। मेरे को बहुत नींद आ रही है मुझे। लगता है मुझे घर ही जाना पड़ेगा। चलो चलते हैं।
तुम लोग चाहो, हाँ मैं चाहती हूँ, मुझे बहुत नींद आ रही है। ये देखो ना, फिर भी नींद आ रही है। हाँ मैं तो बस सो जाती हूँ। मच्छर खांसना हो गया। फ्रेंड्स, आई होप कि ये अच्छी लगी। मतलब ये मैंने खुद से सोची हूँ और कुछ एंटरटेन करने के लिए ही मैंने ये किया था। और मुझे भी करने में बहुत हंसी आ रही थी। मतलब मैं जब कर रही थी ना, इतना हंसी थी, मतलब अकेले ही हंसी थी, बट बहुत ही हंसी आ रहा था। तो मैंने सोचा आप लोग को की भी कुछ मैं फ़नी कुछ एंटरटेन कर सकती हूँ, इसलिए मैंने ये किया। आई कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगी प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना एंड कमेंट्स करना इसी टॉपिक, इस कुछ फ़नी चैलेंज के ऊपर टॉपिक कुछ आप सोच के मुझे बताना, क्या हम वो भी कर सकते हैं क्या। प्लीज़ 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 थोड़ा सा कॉन्सेप्ट तो दे ही सकते हो आप, है ना। तो थोड़ा सा फ़नी का कुछ कॉन्सेप्ट मुझे कमेंट करके बताओ। अगर इस वीडियो आपको थोड़ा सा भी फ़नी लगा एंड थोड़ा सा भी हंसी हो तो प्लीज़ ज़रूर मुझे कमेंट करके बताना एंड लाइक करना मेरे वीडियो को। एंड इस तरह के वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल पर कोई भी नई आए हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना एंड पास में देखिए छोटा सा एक बेल आइकन है, उसको भी प्रेस करना ताकि मेरे हर वीडियो की नोटिफिकेशन अब तक मिल जाए। तो चलो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं और एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए ऑल टाइम स्माइल करते रहिए और देखते रहिए मेरे चैनल को। और आप लोग बहुत ही प्यार देते हो मुझे, प्लीज़ इसी तरह के प्यार और सब करते रहना ताकि मैं आगे बढ़ पाऊँ। तो चलो आज के लिए इतना ही। ओके गाइस, टेक केयर, बाय बाय। और हाँ, इसी तरीके से घर में रहकर मेरा एंटरटेनमेंट वीडियो देखना एंड बाहर मत जाना। बहुत ही, अब जानती हो कोविड-19 का क्या रूल्स है, तो आप लोगों को शायद पता ही होगा। तो चलो आज के लिए वीडियो यहीं पे ही ख़त्म करते हैं। ओके गाइस, टेक केयर, बाय बाय। और हाँ, ये वीडियो है ना मैं मॉर्निंग में उठकर बनाई हूँ, क्योंकि सभी लोग मतलब नींद में है, सभी लोग नींद, मतलब अभी क्या, अभी बज चुकी है 5 मतलब 5 AM है, बहुत ही सुबह है और सभी लोग नींद में है। मैं उठकर ये वीडियो बनाया क्योंकि क्या है ना, यहाँ पे बहुत बारिश होते हैं और दिन में बहुत ज़्यादा काम भी होते हैं मेरा, तो इसलिए मैंने सोचा ये वीडियो बना लूँ। तो चलो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी करना, शेयर्स करना, कमेंट्स करना। इसी टाइप की वीडियो आप देखना चाहते हो कि नहीं, ज़रा सा भी कॉमेडी लगा तो। ओके, टेक केयर, बाय बाय।